जय देवभूमि उत्तराखंड। मैंने अपने भावों को कविताओं के रूप में पिरोया है। उम्मीद है आपको पसंद आएंगी। उन्हीं में से मेरी एक कविता है, मैं बिंदास होकर बोलूँगी। मैं बिंदास होकर बोलूँगी, जो छुपा है मेरे सीने में वो राज जुबा पर खोलूँगी। आज चाहे जो कुछ हो जाए मैं बिंदास होकर बोलूँगी। सोचा था उत्तराखंड बना के खूब विकास की नदियाँ बहेंगी। हमारे दूरस्थ पहाड़ों में भी उन्नति की बारिश की बूंदें होंगी। पर सोचा हुआ धरा का धरा रह गया। अपना पहाड़ विकास की मुख्य धारा से कटा का कटा रह गया। मेरी इन आँखों से अश्रु झलक जाते हैं। जब पलायन करते लोग फिर लौट कर आने के झूठे वादे कर जाते हैं। पहाड़ों की पीड़ा का न कोई सगा रह गया। मेरा पहाड़ अपनों से ही बेगाना रह गया। न सोचा था कभी चुनाव की रोटी पहाड़ों में सेकी जाएंगी। न सोचा था कभी चुनाव की रोटी पहाड़ों में सेकी जाएंगी और पकने के बाद वो रोटी दिल्ली देहरादून में खाई जाएंगी। अपनी व्यथा किसको बताएं ये वादियाँ, जो अपना था वो ही इससे किनारा कर गया। जो लगा रहा निरंतर निष्काम होकर इसकी सेवा में, उसे न सम्मान मिला न अधिकार मिला इस उत्तराखंड सरकार की खेवा में। बस याद किया जाता है उसे वोट बटोरने के इस चुनावी मेले में, और आ जाता है वो मासूम भी उन झूठे वादों के चपेटे में। फिर भी तिरस्कार के घूंट यूं पी लेता है। फिर भी तिरस्कार के घूंट को यूं ही पी गया। अपनी जन्मभूमि के खातिर शहीद करना भूल गया। है आज भी उसे उम्मीद ये कोई नाम उसका पुकारेगा। फिर नई ऊर्जा पाकर पहाड़ के विकास के लिए वो एक लंबी दौड़ लगाएगा। सोचे हुए पहाड़ की कल्पना बस एक कल्पना मात्र रह गया। मेरे पहाड़ में विकास का सपना धरा का धरा रह गया। अपने भावों को मैं रोक नहीं पा रही, अपने मनोभावों को मैं रोक नहीं पा रही। बुरा न लगे किसी को बस इसीलिए मैं अपने दर्द को कविता के रूप में सुना रही। कैसे चुप हो जाऊं मैं ये सब देखकर, जा रहे हैं मेरे ही अपने इन पहाड़ों को छोड़कर। इस कविता के भावों को वही समझ पाएगा जो निरंतर इस कूटनीति के जंजार में कुछ न कुछ खोता चला जाएगा। जय देवभूमि उत्तराखंड।